हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। क्योंकि दोस्तों आजकल जो है मौसम बदल रहा है और मौसम बदलने के कारण इन दिनों कई बच्चों में सर्दी जुकाम के लक्षण देखे जा रहे हैं। अगर आपके घर में भी किसी बच्चे को खांसी जुकाम के लक्षण दिख रहे हैं तो थोड़ा तो सावधान हो जाइए, क्योंकि मौसम बदलने की वजह से खांसी जुकाम होना आम बात है। लेकिन ये दिक्कत बच्चों को परेशान बहुत करती है और उनकी दिक्कत देखकर पेरेंट्स भी काफी परेशान होने लगते हैं। सर्दी जुकाम से बच्चों को बचाने के लिए घरेलू उपायों को अपनाकर अपने बच्चे की खांसी जुकाम सही कर सकते हैं। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त दीपक। आज हम इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताने वाले हैं जिनका सेवन कर आप अपने घर पर ही छोटे बच्चों की खांसी जुकाम को दूर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। पहला, हल्दी का दूध पिलाएं। सर्दी जुकाम से निजात दिलाने के लिए आप अपने बच्चे को दूध में हल्दी मिलाकर पिला सकते हैं। इसके लिए आप दूध में हल्दी डालकर उसको उबाल लें। गुनगुना रह जाने पर बच्चे को पिलाएं। आप इसके लिए कच्ची हल्दी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, ये और भी बेहतर होगा। दूसरा, अजवाइन का पानी। जी हाँ दोस्तों, सर्दी जुकाम से राहत देने के लिए छोटे बच्चे को 2-4 चम्मच अजवाइन का पानी पिला सकते हैं। इसके लिए आप एक बड़े चम्मच अजवाइन को एक गिलास पानी में अच्छी तरह से पका लें। जब पानी आधा रह जाए तो इसको थोड़ी थोड़ी देर में दिन में 3-4 बार बच्चे को पिलाते रहें। बच्चा अगर थोड़ा बड़ा है तो छोटा आधा कप अजवाइन का पानी पिला सकते हैं। काढ़े का सेवन। बच्चे को दिन में कम से कम 2 बार काढ़ा जरूर पिलाएं। अगर बच्चा छोटा है तो 1-2 चम्मच काढ़ा पिलाने के लिए दें। बच्चा अगर बड़ा है तो छोटा आधा कप काढ़ा पिला सकते हैं। इसके लिए आप बाजार से किसी अच्छी कंपनी का काढ़ा खरीद सकते हैं। आप घर पर भी तुलसी, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च और अदरक का काढ़ा बना सकते हैं। स्टीम दिलाएं। अगर आपके घर में कोई बच्चा खांसी जुकाम से परेशान है तो उसे कम से कम दिन में 1 बार स्टीम दिलाएं। अगर सोने से पहले स्टीम दिलाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। स्टीम दिलाने से बच्चों का जुकाम जल्दी सही हो जाएगा, क्योंकि इसकी गर्माहट से बच्चों के जुकाम पर सीधा असर पड़ता है और जुकाम जल्दी ठीक हो जाता है। हमें लगता है आपको हमारी ये कोशिश जरूर पसंद आई होगी। तो ऐसे ही हेल्दी रहने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जी हाँ दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और खास जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे यानी अपने दोस्त दीपक को दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।